हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Xiaomi 14 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन की साउंड की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं अगर आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आ रही है तो ठीक है। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम शुरू कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी ऐसा होता है कि हमारे मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में से या तो रुक रुक के आवाज़ आती है या तो फिर बिल्कुल ही आवाज़ नहीं आती है। तो इसके सॉल्यूशन के लिए आपको करना क्या है, देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो है ना आपको सबसे पहले तो अपने मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करना है। ठीक है, मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करने के लिए आपको मोबाइल फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने ना एक पेज ओपन हो जाएगा इस तरीके का, इसमें आपको रीस्टार्ट पे टैप करना है। ठीक है, रीस्टार्ट पे टैप करेंगे तो इससे क्या होगा, आपका फोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ होकर ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है कि हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो वो प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाती है मोबाइल फोन को रीस्टार्ट करने से। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला काम ये करना है। देखिए, आपके मोबाइल फोन का ये जो ब्लूटूथ होता है ना, अगर ये ब्लूटूथ आपके फोन का दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड होगा तो ये आपका जो है ना स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आती है, आपको ब्लूटूथ को बंद कर देना है। और अगर आपके मोबाइल फोन अगर एयरप्लेन मोड चालू है, मोबाइल फोन का एयरप्लेन मोड चालू है तो इसे भी आपको बंद रखना है। और अगर आपका मोबाइल फोन साइलेंट मोड पे एक्टिवेट है तो साइलेंट मोड से अपने फोन को हटा देना है। और ये भी आपको चेक करना है आपके फोन की जो डू नॉट डिस्टर्ब सेटिंग होती है ना, डू नॉट डिस्टर्ब सेटिंग भी अगर आपकी चालू है तो इसे भी आपको बंद कर देना है। ठीक है ना, ये मैंने आपको कुछ 3-4 सेटिंग बताई है। ठीक है ना, इसमें अगर आपकी इनमें से कोई भी सेटिंग चालू रहेगी तो इससे आपके फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आती है। तो इन सेटिंग्स को आपको बंद रखना है, जब आप इनका यूज करेंगे तभी आपको इनको चालू करना है, अदरवाइज बाकी समय पे बंद करके रखना है। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर मैं आपको अगला प्रोसेस ये बताता हूँ। देखिए, आपको ना अपने मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि हमारे फोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं। तो मोबाइल फोन का जो सॉफ्टवेयर होता है वो अपडेटेड ना होने के कारण भी हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम के अंदर कुछ प्रॉब्लम्स आने लगती हैं। तो आपके मोबाइल फोन का जो सॉफ्टवेयर है वो आपका अपडेट है या नहीं, आपको चेक कैसे करना है। देखिए, इसके लिए आपको सबसे पहले तो मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है, और सॉरी, मोबाइल फोन का इंटरनेट आपको चालू करना है। ठीक है, इसके बाद आपको सेटिंग पेज ओपन करना है। ठीक है ना, सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज में आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको जो है ना अपडेट कर लेना है। ठीक है ना, इससे आपके मोबाइल फोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर जो है ना आपको अगला काम ये करना है कि आपके मोबाइल फोन का जो स्पीकर होता है ना उसे आपको हल्के हाथों से साफ करना है। ठीक है ना, होता क्या है कि मोबाइल फोन के स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल मिट्टी चिपक जाती है जिसके कारण साउंड की प्रॉब्लम आती है। तो आपको अपने मोबाइल फोन के स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पर जो है ना अब आपको आखिरी प्रोसेस करना है क्या है कि आपको अपने मोबाइल फोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फोन को आपको रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते ना, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का आप सेटिंग पेज ओपन करिए। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर सर्च आइकन पर टैप करना है। यहाँ पर आपको सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, तो आपको नीचे रीसेट का ये ऑप्शन होगा, रीसेट पे टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको रीसेट की सेटिंग में लेकर आएगा। रीसेट पे टैप करना है। इसके अगले पेज में सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। इससे आपका फोन रीसेट हो जाएगा और आपके साउंड की जो प्रॉब्लम है आपके फोन में ये सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके मोबाइल फोन में जितना भी डेटा, सारा डेटा आप किसी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। और दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये 2 काम आपको पहले करना है, उसके बाद ही आपको अपने फोन को रीसेट करना है। ठीक है, तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज करने, तो इससे आपके फोन की साउंड की जो प्रॉब्लम है ना वो आपकी सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज करने के बाद भी आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको करना क्या है। देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फोन का जो सर्विस सेंटर होगा वहां पर आपको चले जाना, अपना फोन वहां पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत आ गई होगी जिसकी वजह से आपकी ये प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन आपको बताए हैं वो मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। अगर मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी की वजह से आपकी ये प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, अदरवाइज आपको अपने मोबाइल फोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा।